हे गाइस, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल इंटेलेक्चुअल विंग्स। और आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रिगार्डिंग एसएससी सीएचएसएल 2021 एग्जामिनेशन, जो कि हमारा 1 जुलाई को शेड्यूल्ड है। अभी कुछ दिनों पहले एसएससी ने एक नोटिस निकाला था और उसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो हो सकता है हम लोगों ने मिस कर दिया हो, तैयारी के दौरान हमने ध्यान ना दिया हो। तो मैं वो सब पॉइंट्स आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ताकि आप अपने एग्जामिनेशन में उनको कंसीडर करें, ध्यान रखें, भूलें नहीं और इससे आपकी गलतियाँ कम हो सके। सबसे पहला पॉइंट है हमारा टैब की के बारे में। जो टैब की है वो हमें ज़रूर प्रेस करनी है पैराग्राफ चेंज करते वक्त। अगर हम ऐसा नहीं करते हैं तो वो हमारी एक मिस्टेक कंसीडर की जाएगी और वो एक हाफ मिस्टेक होगी। ठीक है। इसके अलावा दोस्तों, हम लोगों ने नोटिस में ये भी देखा कि कई जगह पर ऐसा जिक्र था कि आपको क्वेश्चन पेपर मिले, क्वेश्चन पेपर करके। तो ये आप इस चीज़ को भी माइंड में रखें कि ये भी हो सकता है कि आप वहाँ एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आपका टेस्ट ऑनलाइन होगा और वहाँ जा के आपको एक शीट मिल रही है और उस शीट में आपका टेक्स्ट लिखा हुआ है जो कि आपको देख करके टाइप करना है स्क्रीन में। तो वो भी आप एक दो बार प्रैक्टिस करके जाइए। सपोज़ आपके पास कोई नॉवल है या इंग्लिश का न्यूज़पेपर आपके घर में आता है तो आप 10 मिनट का टाइमर अपने फ़ोन में लगा करके उसको प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि दोनों तरीक़ों में डिफरेंस होता है टाइपिंग के। तो दोनों तरीक़ों की प्रैक्टिस आपको होनी चाहिए। तीसरा पॉइंट ये है कि अगर आपके पास टाइम एक्स्ट्रा बचता है तो आपको यू आर नॉट सपोज टू रिपीट द पैसेज। आपको रिपीट नहीं करना है पैसेज को, और क्या करना है, आपको अपने उस टाइम में आपको अपनी मिस्टेक्स को करेक्ट करना है। ठीक है दोस्तों। और दोस्तों, आपको हर एक पंक्चुएशन मार्क जैसे कि क्वेश्चन मार्क, कॉमा, इन सब के बाद एक ही स्पेस देना है, इससे ज़्यादा स्पेस नहीं देना है। और अगर आपने किसी भी वर्ड को कंप्लीट नहीं किया किसी भी कारण से तो वो एक फुल मिस्टेक माना जाएगा। इसके अलावा दोस्तों, हमारे चैनल पे बहुत सारे लोगों की बहुत सारी क्वेरीज आ रही थी और सबसे इम्पॉर्टेंट यही थी कि लोगों का इशू था कि हमारी स्पीड इंक्रीज़ नहीं हो पा रही है, हमारे मार्क्स कम हैं, तो हमें टाइपिंग टेस्ट देने जाना चाहिए। तो मैं ये आपको बोलूँगी कि हाँ, आपको टाइपिंग टेस्ट देने ज़रूर जाना चाहिए, क्योंकि हर बार जब भी आप जाएंगे, जब भी आपको लगेगा कि नहीं अभी मेरे को जाना चाहिए, तभी भी आपको नर्वसनेस तो होगी। तो फर्स्ट टाइम आपको ज़रूर जाना चाहिए। हो सकता है अगर मान लीजिए नहीं हुआ आपका तो क्या होगा, बेस्ट थिंग इज़ कि आपको एक्सपीरियंस मिलेगा उस एनवायरनमेंट का, और अगर हो गया तो और अच्छी बात है। उसके अलावा हम एसएससी के कैंडिडेट्स हैं तो हम लोगों को पता है कि सब लोग क्या करते हैं, सीएचएसएल का भी भरते हैं, सीजीएल का भी भरते हैं और सब जगह टाइपिंग देनी ही होती है। तो अगर आप एक्सपीरियंस हो जाओगे उस एनवायरनमेंट के तो वो आपको आपके नेक्स्ट जो टाइपिंग के एग्जामिनेशंस होंगे उनमें हेल्प करेगा। तो गाइज, आपको मोटिवेटेड रहना है और ये नहीं सोचना है कि मेरा से होगा कि नहीं होगा, मेरा सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। अच्छे से खुशी खुशी जाओ, आपको अपॉर्चुनिटी मिली है देने की। यू शुड नेवर लूज दिस अपॉर्चुनिटी। आप जाइए, मोटिवेटेड रहिए और आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा, ऐसी हमारी शुभकामनाएं हैं। ऑल द बेस्ट गाइस।